एक बंदरिया बंजर रास्ते से आ रही होती है जो मां बनने वाली होती है। अचानक तूफान आ जाता है और बंदरिया उसमें फंस जाती है और घायल हो जाती है। लेकिन आप लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हैं कि यह है। तभी वहां पर एक पुलिस की गाड़ी आती है। तोता गाड़ी से आता है और तोता बंदरिया के पास आता है और उसे उठाकर गाड़ी पर बैठाता है। उसके बाद गाड़ी अस्पताल की तरफ ले जाता है। अस्पताल पहुंचकर वह एक स्ट्रेचर पर बंदरिया को बैठाता है और अस्पताल में भर्ती कराता है। उसके बाद बंदरिया ठीक हो जाती है और तोते का धन्यवाद करती है, लेकिन तोता रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।